हाय गाइस, वेलकम टू माय चैनल। मैं आपके साथ बिकी और आप देख रहे हो टेक्नोलॉजी 33। तो गाइस, आज मैं आपके साथ बात करूंगी। मैं आपको एक सैम्पल पैक देने वाला हूं बिग रूम का। 10 करके सैम्पल्स मिल जाएगा और इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और गाइस हाँ, पासवर्ड है वीडियो में, 4 बार पासवर्ड दिखाया जाएगा। तो पासवर्ड के लिए पूरा वीडियो देखें, ओके। और हाँ, अगर चैनल में फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी दबाए रखना, ठीक है गाइस। तो चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ क्या क्या है इसमें, आपको सुना कर भी मैं दिखा दूंगा, ओके गाइस। तो सबसे पहले यहाँ पर राइजर आपको मिल जाएगा, क्लैप्स मिल जाएगा, ठीक है, क्रैशेस मिल जाएगा, ओके। और इसके बाद एफेक्स मिल जाएगा बहुत सारे, अप लिफ्टर एंड डाउन लिफ्टर, ओके। तो उसके बाद आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है प्रिकॉशंस, राइट्स एंड वगैरह वगैरह, शेकर्स और स्नेयर वगैरह। तो जो भी है आप डाउनलोड कर लेना। तो गाइस, यहाँ पर मैं आपको शेकर्स सुना देता हूँ, तो सुन लेना। और थोड़ा सा या कंप्यूटर का प्रॉब्लम है, इसके लिए स्लो चलता है, तो प्लीज़। और अभी मैं आपको क्लैप सुनाऊंगा, तो स्टे ट्यून्ड। तो गाइस, अभी आप सुना, अभी मैं आपको क्रैशेस नहीं सुना सकता क्योंकि सपोर्ट कभी कभी नहीं करता, फिर भी एक चलाता हूँ। तो अभी एफेक्ट्स को आप सुन सकते हो, मैं आपको यहाँ पर 5 करके दिया। तो ये आप नेटवर्क सुन सकते हो। और उसके बाद मैं आपको सुनाऊंगा किक्स, ओके, जो सबसे मेन टॉपिक है हमारा। तो यहाँ पर बहुत सारे किक आपको दिया हुआ है। यहाँ पर आपको सभी ईडीएम टाइप के मिल जाएगा, ओके। किक्स बहुत पांची है ना, तो डाउनलोड कर लेना। और हाँ गाइस, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। इसी तरह के वीडियोस के लिए कमेंट कर सकते हो नेक्स्ट क्या चाहिए आपको, ओके। तो राइट्स को मैं प्ले नहीं कर सकता, ये भी प्रॉब्लम करता है, ओके। तो नेक्स्ट में चलते हैं हम। तो नेक्स्ट में हम जाएंगे और इसमें टर्म्स मिल जाएगा आपको 10, ओके, देखने को। तो नेक्स्ट सबसे लास्ट जो है, यहाँ पर आपको टैप। तो गाइस, किसी भी सॉन्ग रिमिक्स करने के लिए स्टेप्स सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होता है, ठीक है, अगर आप अच्छी तरीके से रिमिक्स करना चाहते हो। और गाइस, मेरा पहले वाला तो कहानी आप सुने होंगे, तो लास्ट में टर्मिनेट हो चुका था। और उसके बाद मैं ये वाला जो है मैंने चैनल ओपन कर लिया। क्या करें, अभी यूट्यूब बनने का बहुत सपना है मेरे, ठीक है, बहुत बड़ा सपना है। तो इसके लिए थोड़ा सपोर्ट कर देना मुझे भाई, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। तो गाइस, इस वीडियो में इतना ही है, फिर मिलते हैं नए वीडियो में, बाय।